अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू प्लैनेट ईज। और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम अपना वर्क फ्लो तेज़ करने के लिए एडोब इलस्ट्रेटर में खुद के शॉर्ट कीज़, कस्टम शॉर्ट कीज़ का की सेट बना सकते हैं। तो चलिए लैपटॉप की स्क्रीन पर चलते हैं, एडोब इलस्ट्रेटर को ओपन कर लेते हैं। और इससे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि आप लोग इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर पसंद आती है तो शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। अब यहाँ पर जैसे कि स्मूथ टूल है, इस पे शॉर्ट की नहीं दिया हुआ। ऑब्जेक्ट में जाते हैं तो एक्सपेंड और एक्सपेंड अपीयरेंस बहुत यूज़ होते हैं, इस पर शॉर्ट की नहीं दिया हुआ। तो सिंपली आपको क्या करना है, एडिट में जाना है और कीबोर्ड शॉर्ट की, इसका की है ऑल्ट कंट्रोल शिफ्ट के। तो इसके लिए यहाँ पर आपको मिलेगा टूल्स पर अगर शॉर्ट की लगाने, जैसे कि स्मूथ टूल है, यहाँ पर स्मूथ टूल है, यहाँ पर हमें शॉर्ट की लगाना है। अब इधर एक बात आती है, अगर आप कोई ऐसा की सिलेक्ट करते हैं जो पहले से ही अवेलेबल इन्होंने दिया हुआ है तो उस पर ये एरर देंगे। यहाँ पर हम कर लेते हैं 0 और ओके करेंगे तो सेव कर देगा। उससे पहले हम मेन्यू कमांड्स पर भी कीज़ लगा देते हैं। ऑब्जेक्ट में हमें लगाना है, ऑब्जेक्ट के एरो को क्लिक किया, एक्सपेंड, तो एक्सपेंड पे हम लगा देते हैं कंट्रोल शिफ्ट क्यू, मैंने प्रेस किया, ये आ गया। और यहाँ पर एरर नहीं है, यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट यू, मतलब कि ये न्यू शॉर्ट कीज़ हैं। यहाँ से मैं ओके करूँगा तो ये नाम पूछेगा, इस की सेट का नाम, तो लिखते हैं माय की सेट। अब ओके कर देते हैं। अब जैसे ही मैं इस टूल पे हूँ अगर, और मैं जैसे ही 0 प्रेस करता हूँ तो मेरे पास स्मूथ टूल आ जाता है। तो अगर इस वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम है आप कमेंट सेक्शन में बताएं और बेल आइकन को प्रेस कर दें नोटिफिकेशंस के लिए इस तरह की और वीडियोस की। थैंक यू।